आज हम दो फंगिसाइड के बारे में बात करने वाले। ये वीडियो स्किप पे प्लीज़ मत कीजिए, ये आप ही के काम का है किसान भाइयों। मैं भी एक किसान ही हूँ। आज हम रोको और नेचर ट्रिप का प्रयोग वाटरमेलन में किस तरीके से कर सकते हो और इसके फ़ायदे क्या है इसी वीडियो में जानेंगे। और लॉन्ग वीडियो का डिस्क्रिप्शन में इसी भी लिंक देने वाला हूँ मैं, तो आप लॉन्ग वीडियो वॉच कीजिए। नेचर ट्रिप का काम है पौधों में जड़ें फैलाना, और रोको जो फंगिसाइड्स है उसका काम है जिस भी पौधे में पानी ज़्यादा देने के बाद में गांठें बनती है तो उसको कम करता है, मेंटेन